तो फिर इसमें एक चीज़ लगाने वाला है हम लोग अभी। जब गाड़ी रनिंग में चलता है तो आवाज़ करते हैं, जैसा कोई लोहा टीना में आवाज़ करता है सर, झिनझिन टाइप का आवाज़ आता है, ये चीज़ आवाज़ आता है। हम लोग पहले इसमें टेप लगा दिए थे, फिर भी नहीं रुकता है। ये रबर हम लोग अभी लगाएंगे, यहीं पे लगती है साइलेंसर में। ये पहले काट दो, हटाओ इसको। काटो, जल्दी काटो। ₹10 का पूरा टेप इसमें लपेट दिए थे हम लोग। हफ्ता दिन चला, हफ्ता दिन के बाद फिर आवाज़ करने लगा। उस टाइम हम लोग का पास ही रबर नहीं था। तो फिर काटने में इसमें 1-1.5 मिनट लग गया। पूरा जितना ₹10 का पूरा टेप आता है पूरा लगा दिए इसमें। जब चलता है वाइब्रेशन में हिलता है तो इसमें जो टाच होता है साइलेंसर में यहीं पे, तो काट जाता है। रबर जो है बहुत हार्ड होता है ये। थोड़ा सा स्केच आ गया इसमें, हम लोग का स्प्रे कलर थोड़ा मार देते इसमें। तो इसको अभी हम फिटिंग कर लेते हैं। तो फिर देखिए कैसा आवाज़ होता है। जैसा अप एंड डाउन होता है, ऐसा इतना आवाज़ तो नहीं होता है, हल्का सा होता है। जैसा ऐसा टिक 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 आवाज़ आते रहता है। चलो फिट करो, तो आराम से फिट हो जाता है। फंस गया ना, छोड़ो। अभी अप एंड डाउन मारो तो फिर देखें ये आवाज़ बंद हो गया। तो फिर इसका काम कंप्लीट हो चुका है।